तो मेरे भाई एक भाभी जी हैं जो कि दारू पियो ब्रांड की कभी खांसी नहीं होगी। नमस्ते सर। नमस्ते। నేను మీకు ఏ విధంగా कह रही हैं लड़की वो दारू पियो ब्रांड की दारू पियो ब्रांड की कभी खांसी नहीं होगी। हम जैसे की कभी खांसी नहीं होगी। हम जैसी हॉट और सेक्सी भाभी पटाओ कभी आप लेटे लेटे महीने के लाखों कमाना चाहते हैं? दारू पियो ब्रांड की कभी खांसी नहीं होगी। खांसी नहीं होगी। लिखो कमेंट और बताओ। पलट के लेटिए, मैं कस्टमर लेके आ रहा हूँ। अब भाभी पटाओ कभी फांसी नहीं होगी। ध्यान से सुनिए।